तुम्हारे लिए तो जंगल भी छोड़ दिया बेबी। मैं आज तुम्हें अपने दिल का गार्डन शेयर कराऊंगा जानू। ओए रोमियो, जंगल का आशिक, आज तो वायरल जाएगा तू अकेले अकेले हम लोग को भूल गए। तेरा रोमांस तो सब्जी मंडी जैसा है, हर कोई देख रहा है। कैसे कैसे लप्पू लप्पू दोस्त बनाकर रखे हो। अगले रविवार भी ऐसी डेट रखना भाई, बड़ा मजा आया। अबे रुक साले, बताते हैं बड़ा आया मजा लेने वाले। भागो भाइयों, भाभी जी ने चप्पल उठा लिया है।